તો રાજ્યસભામાં સાંસદ શક્તિસિંહ ગોહિલે સુરતમાં કેટલાક સમયથી જોવા મળી રહેલી હીરા ઉદ્યોગમાં મંદી ઉપર પ્રશ્નો ઉઠાવ્યા હતા જેનો જવાબ આપતા કેન્દ્રીય વ્યાપાર અને વાણિજ્ય મંત્રી પિયુષ ગોયલે જવાબ આપતા જણાવ્યું હતું કે ભારતમાંથી લેબનોન ડાયમંડના નિકાસમાં વધારો નોંધાયો છે જી સેવન દેશોએ લગાવેલા પ્રતિબંધો એ તેમનો અધિકાર છે હીરા ઉદ્યોગમાં તેજી માટે સરકારે ડાયમંડ જ્વેલરીમાં એક્સપોર્ટ વધારવા પગલાં લીધા છે पूरे देश में डायमंड का हब गुजरात के सूरत में है तो मैं आपके जरिए मंत्री जी से कोई पॉलिटिकल ऑब्जर्वेशन नहीं है पर एक दो तीन चीज़ें माननीय मंत्री जी को आपके ज़रिए इसलिए नॉलेज में डालना चाहता हूं और सवाल पूछना चाहता हूं कि क्या भैया आपको ठीक काम मिल रहा है क्या आत्महत्या नहीं हो रही है आप डेट तय करो मैं आपके साथ चलूँगा नो no पॉलिटिक्स हम सीधे ओपन हाउस में उनको पूछेंगे दिक्कत है सर 7,110 मिलियन यूएस डॉलर का एक्सपोर्ट सिर्फ दो साल में कम हुआ है बहुत बड़ा आंकड़ा है ये टोटल इम्पोर्ट 2021 22 में 174.87 मिलियन कैरेट था और 23-24 में जब सात बिलियन कम हुआ ये टोटल इम्पोर्ट 198.66 मिलियन कैरेट हो गया यानी एक प्रकार से बाईस दशमलव चौहत्तर प्रतिशत इम्पोर्ट बढ़ा की जानकारी के लिए हमारे एक्सपोर्ट में जो गिरावट आई है वो मात्र पाँच प्रतिशत है फिफ्टी टू मिलियन कैरेट से फोर्टी एट मिलियन कैरेट मात्र चार साढ़े चार मिलियन टन मिलियन कैरेट कम हुआ है